दोस्तों इस वीडियो में क्लास 9th के जो पोयम है डक एंड द कंगारू को डील करेंगे। दोस्तों सेम यही पोयम क्लास 8 में भी हमने पढ़ चुका है। सेम वही पोयम यहाँ पर भी दिया गया है क्लास 9th में भी। दोस्तों इसमें जो एडवर्ड लीर हैं उनके द्वारा ये पोयम को बताया गया है, मीन्स इन्होंने पोयम लिखा हुआ है। इसमें ये सिर्फ एक सेंस ला रहे हैं इन्जॉय का, मीन्स हम इसे सिर्फ पढ़ के इन्जॉय करें। ऐसा नहीं है कि ये जो हम पोयम पढ़ रहे हैं ये रियल में ऐसा हैपन हुआ है। दोस्तों जो इसका फर्स्ट स्टैंजा है इसमें बताया गया है कि इसमें जो डक है वो कंगारू से कह रहा है कि तुम कितना मीन्स तुम हॉप कर सकते हो, और जो तुम हॉप करते हो उससे तुम वाटर पे भी हॉप कर सकते हो या कहीं भी ऐसे जगह पर मीन्स तुम बहुत ही हाई हॉप करते हो, हाई मीन्स जंप लेते हो, कूदते हो। इसी तरह ये कहता है कि तुम्हारा जो लाइफ है वो बोरिंग नहीं है, क्योंकि मेरा जो लाइफ है ये एकदम बोर वाला लाइफ है। तुम आराम से यहाँ से वहाँ घूम सकते हो, बट जो मैं हूँ मैं एक स्पॉन में रहता हूँ, इस जगह पे रहता हूँ, और मुझे इसके अलावा अगर मैं कहीं जा भी सकता हूँ तो कुछ ही दूर जा सकता हूँ। मेरे जो लाइफ में है इतना इंटरेस्ट नहीं है। और ये बोलता है कि काश मैं तुम्हारी तरह हो सकता हूँ। और ये कंगारू को डक बोल रहा होता है इस बात को। फिर ये सेकंड स्टेंजा है, इसमें जो बताता है मीन्स जो डक है ये बोलता है कि क्या तुम कंगारू को कि क्या तुम मुझे अपने बैक पे राइड करवा सकते हो, और मैं वहाँ पर एकदम शांत बैठूंगा और एकदम हिलूंगा नहीं, और तुम्हें जिससे कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं होगा। जो कंगारू था वो इस बात को मान लेता, लेकिन उसके पास एक ऑब्जेक्शन था कि जो डक है वो हमेशा पानी में रहने वाला जीव है। तो इसमें जो कंगारू है उसे उसका जो पैर है डक का वो गीला लगा और साथ में ठंडा, क्योंकि वो हमेशा ज़्यादातर पानी में रहते हैं। तो उसने इसे कहा कि बट जो तुम्हारे पैर है वो मुझे इरिटेट कर सकते हैं, क्योंकि वो बहुत ही ठंडे और गीले हैं। तभी जो कंगारू को डक बोल रहा होता है, मीन जो डक है वो बोलता है कि अच्छा मैं अगर इसको सही कर लेता हूँ तो क्या फिर तुम मुझे अपने बैक पे राइड करवाओगे। तभी डक है क्या करता है कि जो 4 सॉक्स है, जो पेयर ऑफ सॉक्स होते हैं उनको पहन लेता है, जिसके कारण जो उसका पैर है वो ज़्यादातर हम बोल सकते हैं कि जो उसका गीलापन है वो तो पहले वो सुखा लेता है, फिर उसके ऊपर जो सॉक्स पहन लेता है, जिसके कारण जो उसका पैर जो ठंडा था वो सॉक्स की वजह से उतना ठंडी महसूस ना हो कंगारू को। उसके बाद ये बोलता है कि जो मेरे जो फीट हैं वो अब मैंने इसको जो सॉक्स है उनसे ढक लिया है, अब तुम चाहो तो मुझे अपने बैक पे राइड करा सकते हो। उसके बाद जो डक है वो इस बात को जब कहता है तो कंगारू भी अब इस बात को मतलब बोल देता है ठीक है मैं अब तुमको राइड कराऊंगा। लेकिन जो डक रहता है वो एक और काम करता है, वो सिगार मीन्स सिगरेट पी लेता है, जिससे कारण सिगार पीने से ये होता है कि जो उसका शरीर है, जो बॉडी है वो भी गर्म हो जाता है। शौक से तो उसके जो फीट है वो गर्म हो ही रहे हैं, बल्कि वो अब जो सिगार पीने से भी उसके जो बॉडी है वो गर्म हो जा रहे थे, जिससे कारण जो उसका जो कंगारू है वो एकदम अनकंफर्टेबल फील ना करें। उसके बाद जो कंगारू है अब वो दोनों राइड पे निकल जाते हैं। जो फिफ्थ स्टेंजा इसमें बताया गया है कि कंगारू रेडी हो जाता है जाने के लिए, और उसके बाद वो डक के साथ बोल सकते हैं कि रात वक्त में भी जो रात का जो बोल सकते हैं जो मून लाइट है उसके अंडर में वो यहाँ से वहाँ हॉप करके जा रहा था। जो कंगारू है वो कहता है डक को कि तुम एकदम मेरे बैक पे मीन जो टेल है उस पर बैठ जाओ और आवाज़ मत करना, साथ में एकदम शांति से वहाँ पे बैठे रहना, जिसके कारण तुम्हें भी कुछ नहीं होगा, साथ में मैं भी इरिटेट नहीं होऊंगा इससे। उस तो इस जो पोयम में है इसमें एडवर्ड लीर ने हम बोल सकते हैं कि एक काल्पनिक चीज़ को इसमें अपना दर्शाया है। जो पोयम में है इसमें एक ऐसा काल्पनिक चीज़ को दर्शाया है जो कि हो नहीं सकता है, बोल सकते हैं कि ऐसा होना इम्पॉसिबल है। इन्होंने खाली इसे इंजॉय के लिए हमारे बनाया हुआ है कि कैसे जो डक है वो बोलता है कि वो एक ही जगह स्टे करने के कारण बोर हो चुका है, और वो कंगारू को बोलता है कि क्या तुम मुझे अपने बैग पर बैठा कर घुमा सकते हो, जिससे कारण जो मेरा जो मैं बोरिंग फील कर रहा हूँ वो कम हो जाए या फिर मैं बोर ना फील करूँ। लेकिन कंगारू को इससे ऑब्जेक्शन रहता है, क्योंकि उसके जो फीट रहते हैं वो ठंडे रहते हैं और गीले रहते हैं। लेकिन इसके सॉल्यूशन में जो डक रहता है वो एक सिगार पीता है, जिसके कारण उसका शरीर गर्म हो जाए, साथ में वो सॉक्स को पहन लेता है अपने पैर को थोड़ा सुखाने के बाद, जिसके कारण सॉक्स पहनने से जो उसका पैर है जो फीट है वो गर्म हो जाए, जिसके कारण कंगारू को कोई अनकंफर्टेबल फील ना हो। दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था, मिलते हैं इसके अगले वीडियो में।